आप भी पूरा दिन माइनक्राफ्ट खेलते हो तो ये सारी चीजें जान लो। अगर आप निचले स्थल के ऊपरी हिस्से में जाके जादू का गोटा फेंकते हो तो आप फिर से अपने घर पर। किस कलर की चड्डी पहने हो? और तू कौन है? बता दो ना। और तू मेरी चड्डी लेकर भाग गई तो? अगर आप इस चमकीले पत्थर के द्वार में पानी का छींटा मारो तो ओए ओए हुआ क्यों नहीं? भोला भाला था, सीधा साधा था, मैं तो नादान था। और कोई बात नहीं, अगला वाला पक्का होगा। अगर आप किसी बकरी के बच्चे को नोकिया का फोन देते हो ताकि वो अपनी सेटिंग से बात कर पाए तो वो आपको चुकंदर देगा। हाय मैं